अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। यार ये देखिए सुबह का सुहाना मौसम। अभी 11:30 हो रहे हैं। तो अभी आज यार आपसे मैं बहुत माज़रत करता हूँ क्योंकि कल मैं आपको ट्रेन नहीं दिखा पाया। तो आज मैं फुल कोशिश करूँगा और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ ट्रेन। ठीक है, तो अभी हम जाते हैं उधर और आपको इंशाल्लाह आज लाजमी दिखाएंगे ट्रेन। तो अभी ये देखें धूप कितनी प्यारी और कितनी अच्छी धूप लग रही है यार, देखें। तो अभी हम जाते हैं उधर डेरे पे, तो उधर सामने रेलगाड़ी के पटरी पे जाते हैं और आपको दिखाते हैं। तो देखें यार मैं वहीं उसी जगह पे पहुंच गया। तो आज अभी सिग्नल भी डाउन है, ये देखें वो सामने वाला सिग्नल डाउन है। तो आपको मैं दिखाता हूँ, अब ट्रेन आएगी तो आपको अच्छा दिखाऊँगा। तब तो इंतज़ार ही कर रहा हूँ, अभी तक तो कोई ट्रेन नहीं आई। अब वो सामने वाला भी सिग्नल नीचे हो गया, पहले खाली वो वाला नीचे था, अब वो वाला नज़र तो नहीं आ रहा होगा आपको। नहीं यार वो बहुत दूर है, वो भी नीचे डाउन हो गया है। शायद उस साइड से ट्रेन आएगी, इस साइड से तो नहीं आएगी, तकरीबन उस साइड से आएगी। तो मैं बता दूं, ये जो चीज़ें लगी हुई हैं ना, ये सारी ना ये इन लाइनों को कंट्रोल करती हैं, आगे पीछे करती हैं ताकि ट्रेन अपनी मंजिल तक इजीली जा सके। जिस मंजिल पे जाना होता है उस हिसाब से ये सारी चीज़ों को उधर उस कैबिन से कंट्रोल करते हैं। तो अभी तो ट्रेन ही आई, बस आने वाली होगी, आज मैं आपको दिखा के रहूँगा। ट्रेन आ चुकी है, देखें अभी ट्रेन आ चुकी है। देखें आप गौर करके आराम से चुप होके देखें यार, ये बिल्कुल आप अभी आराम से देखें ट्रेन आ रही है। चली गई, अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो चुकी है। ट्रेन अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो चुकी है। देखें आपने देख ली होगी ट्रेन, उम्मीद करता हूँ अभी आपको बहुत अच्छी भी लगी होगी और मैंने अपना वादा पूरा किया। और आप अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आप भी अपना वादा निभाएं, आपके पैसे थोड़ी ना लगते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।